العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير، من يريد الله به خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. مثال آخر، ما أخرجه الخلال في فضائل شهر رجب الرقم الثاني من طريق زياد بن ميمون عن أنس بن مالك قال: قيل يا رسول الله لما سمي رجب؟ قال: لأنه يترجب فيه خير كثير لشعبان ورمضان. وهذا الحديث فيه زياد بن ميمون الفاكهي وهو كذاب، اعترف بوضعه الحديث على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال يزيد بن هارون: كان كذابا. وقال أبو داود: أتيته فقال: أستغفر الله، وضعت هذه الأحاديث. یہ حدیث موضوع کا بیان ہے. اس سے پہلے والے سبق میں بتایا تھا کہ حدیث ضعیف ہوتی ہے، شروع میں بتایا تھا، سقط راوی سے. راوی سند سے ساقط ہو جائے تو پھر حدیث ضعیف ہو جاتی ہے. ابھی بتا رہے ہیں کہ راوی کی ذات ہی پر کوئی عیب لگائے، الطعن فی الراوی، راوی کی ذات پہ عیب لگائے، اس کی عدالت پہ عیب لگائے، نماز نہیں پڑھتے، فاسق ہے، فاجر ہے، تو اس کی چار شکلیں ہوتی ہیں. یا تو اس کو جھوٹا کہیں، یہ جھوٹے ہیں، یا تہمت جھوٹ کی لگائے، یعنی جھوٹے ہونے کا معاملہ واضح ہو ایک دم، ایک یہ ہے، اور دوسری یہ ہے کہ تہمت کذب، اور تیسری یہ ہے کہ راوی کی ذات مجہول ہے. ایک آدمی ہے سفیان نام کا، پتہ نہیں کون، تو مجہول ہے. اور یا راوی کیا کرے، دین میں گھٹانے بڑھانے کا مجرم ہو، یعنی بدعت دین میں بڑھا دیا، کچھ جتنا دین ہے اس میں اضافہ کر رہا ہے یا دین میں کمی کر رہا ہے، بدعت. تو یہ چار طرح سے راوی پر طعن کیا جاتا ہے، اسی طعن کی وجہ سے روایت کا نام بدل جاتا ہے. تو اگر راوی پر طعن کیا گیا، عیب لگایا گیا ہے کہ وہ کاذب ہے، کذاب ہے، تو حدیث موضوع بن جاتی ہے. اسی کا بیان ہوا کہ حدیث موضوع ایسی حدیث کو کہتے ہیں جس کا راوی کاذب، کذاب کا لفظ استعمال کیا، ما کان راوی کذاب. اور دوسری بات یہ کہی ہے کہ جس کی نقل کردہ حدیث کا متن اصول شرعیہ کے خلاف ہے، جو حدیث نقل کیا ہے اس حدیث کا متن اصول شرعیہ کے خلاف ہو. للقواعد، اے القواعد الشرعیہ المعروفہ، قواعد شرعیہ معروفہ کس کو کہتے ہیں؟ جو ضروریات دین سے ہوں. ضروریات دین کس کو کہتے ہیں؟ ضروریات دین کہتے ہیں قرآن کی کسی آیت سے جو صریح مضمون نکلے، اس کا نام ہے ضروریات دین. یا حدیث صحیح متواتر سے کوئی صریح مضمون جو نکلے، یعنی ایک ہی معنی ہو، دو تین معنی نہ ہو، ظنی الدلالہ نہ ہو، قطعی الدلالہ ہو، تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ ضروریات دین. یا اجماع جس پہ ہو گیا ہو، اجماع ہو گیا تو ایک ہی کسی مضمون پہ اجماع ہوگا، تو ضروریات دین میں سے. اقیم الصلاۃ، نماز قائم کرو، اس کی ایک ہی معنی ہے. تو اب یہ جو مضمون نکلا، یہ ضروریات دین میں سے، نماز اقامت صلاۃ، نماز قائم کرنا فرض ہے،
अब एक आदमी उसको नहीं मानता तो ज़रूरियात दीन का मुनकर है, वो काफिर हो जाएगा। या ये कि हुजूर ने फरमाया अना खातिमुन नबीयीन, खातमुन नबीयीन दोनों पढ़ सकते हैं, ला नबी बादी, मैं खातिमुन नबीयीन हूँ, मेरे बाद कोई नबी नहीं आएगा, एक आदमी नहीं मानता। अब ये जो मज़मून है और ये हदीस क्या है, मुतवातिर है, बेशुमार साहबा ने इसको नकल किया, बेशुमार सनद इसकी लाजुमकिनो अलिजतमा हो, इतने लोग हैं कि अलकज़्ब, किज़्ब पर इजतमा उनका नहीं मुमकिन। अब इसका कोई इनकार करें तो इस मज़मून का मुनकर क्या होगा, ज़रूरियात दीन का मुनकर। हुज़ूर हज़रत अबू बकर पहले खलीफा हुए, सारे सहाबा का इजमा हो गया खिलाफत अबू बकर। एक आदमी इनकार करे कि नहीं हज़रत अली पहले खलीफा होने चाहिए, और इन लोगों ने गसब कर लिया था, तो ये क्या होगा, इजमा के खिलाफ, तो इजमा के खिलाफ वर्जी, ज़रूरियात दीन के खिलाफ। ये तीन चीज़ें ज़रूरियात दीन है, अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह ने ये लिखा है, ज़रूरियात दीन ये तीन चीज़ें। इन तीन चीज़ों से अगर कोई इनकार करता है, नहीं मानता है, तो वो ज़रूरियात दीन का मुनकिर है। और ज़रूरियात दीन के मुनकिर को अहले क़िबला से ख़ारिज समझते हैं। अहले क़िबला किसको कहते हैं, अहले क़िबला का मतलब जो मुसलमान है, तो अहले क़िबला उसे कहते हैं जो ज़रूरियात दीन माने, जो ज़रूरियात दीन माने वो अहले क़िबला है। और अहले क़िबला का मतलब ये नहीं कि खाने काबा की तरफ नमाज़ पढ़े, वो इस्तलाह है, अहले क़िबला का मतलब मुसलमान। लिहाजा इन तीनों में से कोई एक या सब ना माने तो अहले क़िबला से खारिज, यानी मुसलमान नहीं। तो अब इसमें देखिए कितना बे एहतियाती होती, मौलाना सलमान नदवी बाकायदा तकरीर करते हैं कि हज़रत अली खलीफा होने चाहिए थे, इन लोगों ने क्या किया, जमहूर ने गलत वो कर दिया, जमहूर पूरा जमहूर गया यानी इजमा के ख़िलाफ़, तो ज़रूरियात दीन के ख़िलाफ़ किया। अब ख़िलाफ़ किया तो जाहिर से बात है अहले क़िबला से नहीं रहेंगे, लेकिन अब साफ कोई कहता नहीं इस डर से क्या नाम उम्मत में खलफशार पैदा हो, लेकिन अपने को जानना ज़रूरी है कि किसको क्या कहते हैं। अब हाँ, अहले क़िबला किसको कहते हैं, ज़रूरियात दीन किसको कहते हैं, ज़रूरियात दीन का मुनकिर कौन है, ज़रूरियात दीन जो आपकी किताब छपी हुई है तो ज़रूरियात दीन किसको कहते हैं, इन सब को ज़रूरियात दीन कहते हैं। तो अलकायदत लिलकवाद शरिया, शरई कवायद यानी जो ज़रूरियात दीन वाले कवायद हों, जिनसे ज़रूरियात दीन का इल्म होता है, उनके खिलाफ है। अब यह हदीस नकल कर रहा है रावी, क्या नकल कर रहा है, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم انا لست بخاتم النبيين النبي ياتي بعدي ऐसे नकल कर। अब ये क्या है, ये अलकवाद शरिया के ख़िलाफ़ है, ज़रूरियात दीन की जो हदीसें हैं उसके ख़िलाफ़ ये हदीस है, ये मतन मतन मुखालिफ़ बिलकवाद, तो ज़ाहिर सी बात अब ये क्या हो जाएगा, ये हदीसें मौजू हो जाएगी, ये हदीसें मौजू हो जाएगी। तो इसी की एक मिसाल दे करके बता दिया है, दूसरी मिसाल दे रहे हैं, मिसाल आखर, एक दूसरी मिसाल जिसे निकाला है, लिखा है फ़ज़ाइल शहर रमज़ान में, शहर रजब में खिलाल ने, इस तरीक़ से ज़ियाद इब्ने मैमून नकल करते हैं अनस बिन मालिक से, वो कहते हैं क़ीला या रसूल अल्लाह, पूछा गया ए अल्लाह के रसूल, लिमा सुम्मिया रजब रजबन, रजब का नाम रजब क्यों रखा गया, क़ाला तो आपने फरमाया, सनद भी ले आए और मतन भी ले आए, लिअन्नहु युतरज्जबु फीहि खैरुन कसीरुन, इसलिए कि इसमें बहुत सारी खैर की जाती हैं शाबान और रमज़ान के लिए,
ताकि आदमी शाबान और रमज़ान तक पहुंच जाए। शाबान का महीना भी बरकत वाला है और रमज़ान का तो मुस्तकिल ये क्या है, बरकत वाला है ही, हर नेकी बढ़ जाती है। तो इन्होंने झट से क्या किया, रजब की वजह तस्मिया के लिए हदीस नकल कर दी। वहादल हदीतु फ़ीहि ज़ियाद इब्न मैमून अल-फ़ाकिही, और यह हदीस इसमें ज़ियाद इब्न मैमून फ़ाकिही हैं, और वह कज़्ज़ाब, और ये कज़्ज़ाब हैं, काज़िब भी नहीं कज़्ज़ाब हैं। इअ'तरफ़ बिवज़्इही अल-हदीस, अपने वज़्ए हदीस का एतराफ़ किया है, तस्लीम किया है हदीस के गढ़ने को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, कि मैंने उन पर हदीसें गढ़ी हैं, यानी उन्होंने फरमाया ये कह करके मैंने हदीसें नकल किया है और आपने वो नहीं फरमाया है, खुद एतराफ़ किया है। قال يزيد بن هارون, यजीद इब्न हारून कहते हैं, कान कज़्ज़ाबन, ज़ियाद इब्न मैमून कज़्ज़ाब था, यजीद इब्न हारून मुहद्दिस नाक़िद हदीस, कान कज़्ज़ाबन, ज़ियाद इब्न मैमून कज़्ज़ाब था। अब कज़्ज़ाब था तो बताया है कि अदालत में तान रावी आए, उसकी अदालत में तान किया कि कज़्ज़ाब था, तो इनकी नकल करदा हदीस क्या बनेगी, मौज़ू जो इनका मज़मून पेश किया। قال رسول الله لأنه يترجب فيه خير كثير لشعبان ورمضان, ये मतलब क्या बन गया, मौज़ू बन गया। وقال ابو داوود, और इमाम ابو داوود ने फरमाया, अतीतुह, मैं भी आया था ज़ियाद इब्न मैमून के पास, فقال, अब क्या है, बुजुर्गान दीन मुहद्दिसीन उनके पेशानी ही से तकवा टपकता है, डर लगने लगता है, जो मुत्तकी लोग होते हैं उनसे डर लगने लगता है, टोक देंगे, टोकेंगे ही ना, सिर्फ दूसरे लोग तो टोकते रहते मारते रहते कुछ नहीं फ़र्क पड़ता, लेकिन बुजुर्गान दीन टोक उनके टोकने से डर लगता है। बताते हैं लोग जो उनको देखे हुए हैं और उनके वाक़ियात को जानते हैं, हमारे एक साहब थे बता रहे थे कि हम मदरसे में पढ़ाते थे हैदराबाद, वो हरदोई की शाख थी, तो वो मोहतमिम साहब को जो वहाँ के नाज़िम थे उनको फ़ोन करते थे, मौलाना अबरार डॉक्टर साहब हरदोई रहमतुल्लाह अलैह, तो फ़ोन उठाया तो कह रहे फ़ोन उठाया, उधर से इन्होंने पूछा, जैसे आम आदमी कोई भी किसी का भी फ़ोन आता है तो आदमी वो रहता ना मुतमिन रहता है, फ़ोन किया, हाँ कौन बोल रहे हैं, अबरार अहमद, कौन, अबरार उलक साहब अपना नाम बता रहे हैं, अबरार अहमद, तो बता रहे थे कि नाज़िम साहब का हाथ ऐसे हिलने लगता है, हाँ जी फरमाइए, अब एकदम कहवियत बदल जा रही है, तो तकवा तहारत की वर्क से वो कह रहे थे, वो रिसीवर वाला पहले फ़ोन रहता था, कह रहे वो रिसीवर जो हाथ में लिया था ऐसे हिलने लगता था, उतनी दूर वो है, और यहाँ जो है फ़ोन उठा रहे, नाम बता दिया, अबरार अहमद बोल रहा हूँ, अबरार अहमद बोल रहा, तो उस पर मैं ये कह रहा हूँ कि इमाम अबू दाऊद आए होंगे ज़ियाद इब्न मैमून के पास, काला अबू दाऊद, अबू दाऊद कहते अतीत हूँ, मैं ज़ियाद इब्न मैमून के पास मैं भी आया था, फ़काला, तो अब वो डर के मारे तकवा तहारत जो चीज़ होती है वो ये आमादा करती है, काला फ़काला अस्तग़फिरुल्लाह, तुमने कहा अल्लाह की मग़फ़िरत तलब करता हूँ, अस्तग़फिरुल्लाह, वज़अतु हाज़िहिल अहादीथ, उनसे नहीं रहा गया, क्योंकि आप उसे क्या पढ़ेंगे, ये तो मैंने हदीसें गढ़ी है, उसे इकरार कर लिया। तो इकरार की मैं उस नज़ीर से तायिद करवाना चाहता हूँ कि बुज़ुर्गों का तकवा तहारत आमादा करता है आदमी को कि उसके तकवा तहारत को तस्लीम करिए, डर जाए, खौफ तारी हो जाता है बुज़ुर्गान दीन से, उनकी मजलिस में बैठने से कि पता नहीं क्या बोल देंगे, अभी अपने सारे गुनाह को आदमी याद करने लगता है कि पता नहीं अभी क्या बोलते, क्या उठा के कह दे जाओ उठ जाओ, तो फुला फुला उठ जाए तो क्या होगा सर, ये क्या है डर, अतीत हु, काला अबू दाऊद, इसीलिए उनका रिसीवर क्या है ऐसे हिलने लगता, वहाँ है हरदोई में, लखनऊ में, वो हैदराबाद में, और बीच में फिज़ा है, सिर्फ हवा आ रही है, गुफ्तगू हो रही है, अबरार अहमद नाम बता दिए तो अरे हजरत फ़ोन आया था, अब एकदम बिल्कुल अटेंटिव हो गए। काला अबू दाऊद, इमाम अबू दाऊद कहते हैं, अतीत हु, मैं भी ज़ियाद इब्न मैमून फ़ाकिही के पास आया, फ़काला, तो वो खुद ही कहने लगे, अस्तग़फिरुल्लाह,
वज़ातु हादिहिल अहादीस, ये सब हदीसें तो मैंने गढ़ी हैं। आकर के पूछा होगा कि हज़रत ये सब हदीसें आपसे मनकूल हैं, आप इस चक्कर में मत पड़ो, ये सब मैंने गढ़ा, आप तो आप सही सही हदीसें जो अपनी किताब बना रहे हो उसमें सही सही हदीसें लिखो, ये सब मत लिख रहा बता दिए। हुक्म हादी, इस सबसे क्या है, इस सबसे दलील मालूम होती है कि दीन हक क्या है, दीन इस्लाम बरहक दीन है, चाहे ऐसे चाहे तैसे। इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र वा इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, हमने उतारा है दीन, हम इसकी हिफाजत करेंगे। तो दिल अल्लाह के कब्ज़े में है, ऐसे लोगों को इस तरीके से तक़वा तहारत से डरा दिया, इत्तक़ू फ़िरासतल मोमिन फ़इन्नहु यंज़ुरु बिनूरिल्लाह। इसीलिए अब्दुल्लाह इब्न मुबारक ने फरमाया कि वाज़े वाज़ईन हदीस सुन लें, उन्होंने हदीसें गढ़ा है, हमको अल्लाह ने ऐसा फिरास ऐसी फिरासत ईमानी दिया है कि जैसे जो है बाल निकाला जाता है आटे में, बाल जैसे निकाल साफ निकाल दिया जाए, ऐसे हदीसें मौजू के ज़खीरों में से हम पहचान लेते हैं फिरासत ईमानी से कि ये अल्लाह के रसूल की हदीस है, बाकी सब गढ़ी हुई। ये फरमाया बाकायदा अब्दुल्लाह इब्न मुबारक। तो अब वो ये सब एक साथ जोड़ना है ताकि समझ में आए कि इन हजरात ने हदीस मौजू को कैसे पहचाने। एक तो ज़ाबता भी बना दिया, और ज़ाबता बताने के साथ कि वो हदीस मतन हदीस से टकरा रही हो, मुखालिफ हो, तो फिर वैसे हदीस मौजू हो जाएगी, और वो आदमी ख़ुद क्या हो, खुद जो है कज़्ज़ाब की तोहमत लगाया हो नाक़िदीन हदीस ने, कज़्ज़ाब का जो है कज़्ज़ाब मशहूर है वो बताया हो, तो फिर उनकी हदीस क्या हो जाएगी, मौजू हो जाएगी। और ये सब भी एतराफ़ात हैं, तक़वा तहारत वाला आदमी गया तो एतराफ़ कर दिया। हुक्म रिवायतिल मौज़ू, मौज़ू हदीस का हुक्म, मौज़ू रिवायत मौज़ू की नकल करने का हुक्म। ला यजूज़ रिवायतिल मौज़ू, मौज़ू हदीस का नकल करना जायज़ ही नहीं। देखा आपने, मौज़ू हदीसें हैं उसको नकल करना जायज़ ही नहीं है। अगर जाए अगर नकल करेंगे तो कैसे नकल करना होगा, इल्ला लित्तहज़ीर मिन, मगर उससे डराने के लिए। उसमें जो मज़मून है बता दिया कि देखो यह हदीस मौज़ू है, मैं बता दे रहा हूँ आपको, इससे वो रहना, इस पर अमल नहीं करना, इस पर इधर उधर चलता नहीं करना। जैसे एक फहरिस्त तैयार करें और बता दें कि देखो ये चीज़ सब डुप्लिकेट आ रही है, इसमें सुअर की चर्बी मिली हुई है, इसको ना ख़रीदना। तो ये बताया, नकल की जा रही है ना, तो जैसे हदीस मौज़ू नकल कर रहे हैं लोग, तो आप कह रहे क्यों नकल किया यार, उसको नकल ही ना कर दे। तो नकल इसलिए किया बताने के लिए कि इसमें सुअर की चर्बी मिली हुई है, फुला फुला आइटम है, तो ऐसे ये इसलिए नकल किया है ताकि लोगों को बताएं, और ना नकल करके ना बताते, वहीं एक जगह लिखी रहती, फिर वहाँ कुछ आगे लिखा ना रहता तो क्या समझते, कोई आदमी पढ़ता तो समझता ही हदीस है, इसलिए नकल किया। इल्ला तहज़ीर मिन्हु, मगर उसे डराने के लिए, वो बयान इल्लत ही वज़ ही, और उसकी इल्लत उसकी बीमारी यानी मरज उसकी कमी और उसके वज़ा को बयान करने के लिए, ख़शयत अन युअमला अन यअमला बिही, इस डर से कि उस पर अमल न कर ले, मन ला यअलमु बिवज़ ही, वो शख्स जो उसके वज़ा उसके घड़ने को नहीं जानता। वो अक्सर वजूदुल मौज़ूई, और मौज़ू हदीसों का वजूद बहुत है, फ़ी कुतुबिर रक़ाइक़ व तरगीब व तरहीब, रक़ाइक़ तरगीब और तरहीब की किताबों में, जिन किताबों से दिल रक़ीक़ और नरम हो जाता है, वाज़ु नसीहत की किताबें, उसमें बहुत है। वला यजूज़ुल अमलु बिही, और इस पर अमल जायज़ नहीं है, फ़ी फ़ज़ाइलिल अमाली फ़ज़ाइलुल अमाल में, मौज़ू हदीस में अमल जायज़ नहीं है। इल्ला अय्यन दरिजा तहत असल मिन उसूल शरीयत, मगर ये कि शामिल हो जाए वो शरीयत के उसूलों में से कुछ उसूल के तहत, किसी उसूल के तहत आ जाए कि ये आदमी ने तो क्या है घड़ा है हदीस, लेकिन पक्का तो लग जाए किसने घड़ा है, लेकिन उसी मजमून की हदीसें दूसरी सही सनदों से मौजूद हैं, तो अब क्या है उसमें ये तायद कर रही है उसकी, आदमी भले से गलत है लेकिन क्या है इस उसूल के तहत आ गई तो हदीस सही हो जाएगी। फयुअमलु बिल असली, तो असल पर अमल किया जाएगा हकीकत वाला, युअमलु बिल मौज़ूई, मौज़ू पे अमल नहीं किया जाएगा, नियत नहीं की जाएगी भले से वो मज़मून है, समझ रहे। इसीलिए गलत बात मौदूदी साहब ने लिखी हो किताब में, तो और वही सही किताब लिखी हो, सही बात लिखी हो, वही चीज़ कहाँ लिखी है, वही चीज़ लिखी है दूसरे बुज़ुर्गों ने, तो यही किताब पढ़ी जाएगी,
क्योंकि गलत रास्ते से वह आ रही है। इसीलिए वला युअमल बिल मौज़ूई, मौज़ू पे अमल नहीं किया जाएगा, हालांकि जो मौज़ू है वही तो दूसरी जगह भी है हदीस, लेकिन इस नीयत से नहीं कि इस पे अमल करेंगे, वले से वो तो सही है, सही पे नीयत करेंगे। वल अमल बिही यकून मिफ्ताहन लिअबवाब कसीरतिन, और अमल करना इस पर ये रास्ता होगा, कुंजी होगी, मिफ्ताह खोलने का जरिया होगा, लिअबवाब कसीरतिन बहुत सारे दरवाज़ों को, बहुत सारे दरवाज़े किसके, बिदअत के, मिनल बिदअई वल मुहदसाती, और नई ईजाद करदा चीज़ों के, सवाअन फिल अकायद अव अल अहकाम, चाहे वो अकायद में हो या अहकाम में। बस वक्त हो गया है, मतलब ये बता दिया कि तरगीब व तरहीब की किताबों में ज़्यादा मौजू हदीसें आई हैं, अगर वो किसी उसूल शरीयत के तहत आती हों तो हकीकत में वो मौजू नहीं है बल्कि इस्ताईद है, तो इस्ताईद वाली हदीस पर अमल किया जाएगा, नीयत मौजू की नहीं की जाएगी, ये तो मौजू ही है लेकिन वो घड़ी हुई है। السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.